तो हेलो गाइस, मैं इन नई पपी से मिलने आया था आज और इनकी आंखें भी खुल गई आजकल तो। और ये बाहर घूमने लगे हैं, बहुत शैतान हो गए हैं दोस्तों। ये लगभग 20 दिनों के हो चुके हैं दोस्तों। और ये जो काली है ना, बहुत शैतान है ये दोस्तों। ये काफ़ी बड़े होने लगे हैं तो अब इनका घर भी बनाना पड़ेगा। और आज मेरा गला भी ख़राब हो गया, सो आज ऐसी है। और इसको देखो गाइस, ये कितना प्यारा सा लग रहा है मेरे को, तो बहुत प्यारा लगा। आप कमेंट में बताओ इनका क्या नाम रखें दोस्तों। 100 सब्सक्राइबर पूरे करवा दो भाई जल्द से जल्द। और फिर इनका नाम कमेंट में बताओ, इनका नाम क्या रखना है। ये पूरे 5 है।